दोस्तों, जब हम छज्जे पे पैरापेट वॉल लगाते हैं, पर्दी लगाते हैं, तो क्या होता है कि ज़्यादातर हमने देखा है कि लेंटर और ब्रिक वर्क में फ्यूचर में हेयर क्रैक आ जाता है। अगर हम एक छोटी सी चीज़ कर दी जाएगी इसमें, जो सबसे पहली लेयर है ब्रिक वर्क की, वो 4 इंच चौड़ी लगाने की बजाय इसको 9 इंच की पहली लेयर लगा दी जाए, तो कभी भी जॉइंट में कभी हेयर क्रैक नहीं आएगा।